हेलो गाइस, वेलकम बैक टू अवर यूट्यूब चैनल। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में बात करने वाले सैमसंग गैलेक्सी M42 के बारे में। और ये स्मार्टफोन बहुत ही जल्दी इंडिया में लॉन्च होने वाला है और इस स्मार्टफोन में इसी के साथ 5G की कनेक्टिविटी देखने को मिल जाएगी। प्रोसेसर इस स्मार्टफोन में काफ़ी ज़बरदस्त देखने को मिल जाएगा। और इस स्मार्टफोन में M सीरीज़ का सबसे ज़्यादा ये मोस्ट पावरफुल स्मार्टफोन होने वाला है, क्योंकि इस स्मार्टफोन में देखने को मिलेगी 6000 mAh की बड़ी बैटरी, स्नैपड्रैगन का प्रोसेसर देखने को मिल जाएगा और इस स्मार्टफोन में काफ़ी ज़बरदस्त स्पेसिफिकेशन देखने को मिल जाएंगे। अगर आपको भी जानना है इस स्मार्टफोन के बारे में ज़्यादा तो इस वीडियो पे बने रहिए। और किसके लिए वेट करें, लाइक कर लेना। और इसी के साथ चैनल को अगर अभी तक नहीं किया रहेगा सब्सक्राइब तो ज़रूर कर लेना। तो चलिए शुरू कर लेते इस वीडियो को। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले बात कर लेते हैं इस स्मार्टफोन के डिस्प्ले के बारे में। तो इस स्मार्टफोन में देखने को मिल जाएगी 6.7 इंच की फुल स्क्रीन सुपर एमोलेड पैनल इस स्मार्टफोन में देखने को मिल जाएगा। और इस स्मार्टफोन में 60 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देखने को मिल जाएगा। और इसी के साथ इस स्मार्टफोन में साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट होने वाला है, क्योंकि M सीरीज़ है तो सैमसंग इस स्मार्टफोन में आपको साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट प्रोवाइड करेगा। अगर बात करें इस स्मार्टफोन के मेन हाईलाइट के बारे में, जो है कैमरा। और बहुत लोगों के लिए बहुत मेन हाईलाइट होता है कैमरा, जो बहुत फोटोग्राफी का शौक रखते हैं। तो बैक साइड में क्वाड कैमरा सेटअप देखने को मिलने वाला है और जो मेन कैमरा होगा 64 मेगापिक्सल का देखने को मिल जाएगा। और इसी के साथ सेल्फी कैमरा देखने को मिलेगा 32 मेगापिक्सल का इंफिनिटी ओ डिस्प्ले कैमरा। तो कैमरा काफ़ी अच्छा देखने को मिल जाएगा और यहाँ पर आपको सैमसंग का सेंसर देखने को मिल जाने वाला है। और इसी के साथ बात कर ले इस स्मार्टफोन के परफॉर्मेंस के बारे में। और परफॉर्मेंस डिपेंड करती है इस स्मार्टफोन के प्रोसेसर के ऊपर। और प्रोसेसर जितना पावरफुल होगा तो परफॉर्मेंस भी उतनी अच्छी देखने को मिलेगी। तो इस स्मार्टफोन में देखने को मिलने वाला है स्नैपड्रैगन का क्वालकॉम का 750G का प्रोसेसर देखने को मिल जाएगा लीक्स के मुताबिक। और इसी के साथ इस स्मार्टफोन में सैमसंग की तरफ से प्रोवाइड की जाएगी 5G की कनेक्टिविटी। कहने का मतलब है इस स्मार्टफोन में 5G का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। ये स्मार्टफोन 5G को सपोर्ट करने वाला है। और इस स्मार्टफोन में परफॉर्मेंस भी काफ़ी बेहतर देखने को मिल जाने वाली है। और बात कर ले इस स्मार्टफोन के बैटरी बैकअप के बारे में, तो देखने को मिल जाएगी 6000 mAh की बड़ी बैटरी। और इस स्मार्टफोन में 15 वाट का फास्ट चार्जर प्रोवाइड किया जाएगा बॉक्स के अंदर। तो बैटरी काफ़ी बड़ी देखने को मिल जाएगी। M सीरीज़ का स्मार्टफोन है तो बैटरी आपको काफ़ी बड़ी देखने को मिलने वाली है। और प्रोसेसर भी काफ़ी आपको अच्छा देखने को मिल ही जाने वाला है। तो ये स्मार्टफोन मुझे लगता है कि M सीरीज़ का काफ़ी पावरफुल स्मार्टफोन ये होने वाला है। अगर बात कर ले इस स्मार्टफोन के प्राइस और लॉन्चिंग डेट के बारे में, तो फ्रेंड्स इस स्मार्टफोन की इंडिया में प्राइस देखने को मिल जाने वाली है। इस स्मार्टफोन की स्टार्टिंग प्राइस आपको इंडिया में देखने को मिल जाएगी। ये स्मार्टफोन आपको 25 से 30 हज़ार के बीच में ही देखने को मिलेगा, क्योंकि M सीरीज़ का स्मार्टफोन है तो ये आपको ऑनलाइन ही देखने को मिलेगा। और 5G की कनेक्टिविटी देखने को मिलती है, काफ़ी बड़ी बैटरी देखने को मिलती है। परफॉर्मेंस इस स्मार्टफोन में काफ़ी आपको अच्छी देखने को मिल जाएगी। और एक बात बताना भूल गया, इस स्मार्टफोन में थोड़े फीचर मिसिंग होंगे, क्योंकि M सीरीज़ का स्मार्टफोन है तो सैमसंग यहाँ पर आपको थोड़े फीचर मिसिंग करेगा ही करेगा। और लॉन्चिंग डेट के बारे में बात करें तो फ्रेंड्स ये स्मार्टफोन बहुत ही जल्दी इंडिया में लॉन्च होने वाला है। तो ये स्मार्टफोन बहुत ही जल्दी इंडिया में देखने को मिलेगा। मई तक ये स्मार्टफोन इंडिया में देखने को मिल जाना चाहिए, या फिर इस स्मार्टफोन की लॉन्चिंग डेट आगे पीछे हो सकती है। लेकिन जब भी लॉन्च होगा मैं आपको ज़रूर इन्फॉर्म कर दूंगा। और हो सके तो इस स्मार्टफोन की अनबॉक्सिंग और फर्स्ट लुक मेरे यूट्यूब चैनल पर मैं ज़रूर अपलोड करूँगा, आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले देखने को मिल जाए। इस स्मार्टफोन के बारे में आपके मन में कुछ भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछ सकते हैं, उसका आंसर मैं आपको ज़रूर देने की कोशिश करूँगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर लेना, चैनल को अगर अभी तक नहीं किया रहेगा सब्सक्राइब तो ज़रूर कर लेना। 1000 सब्सक्राइबर का टारगेट है तो फटाफट पूरा करने में ज़रूर मदद करना। तो फिर मिलेंगे ऐसे कोई अगले वीडियो पे और ऐसे कोई अगले टॉपिक पर। तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर।